हेलो गाइस, नमस्कार। आप लोग कैसे हैं? आज मैं आप लोगों के साथ एक चाय की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो सर्दी जुकाम के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। गो। गैस हम ऑन कर लेते हैं। इसमें बर्तन रख लेते हैं। दोस्तों, हमें चाय चाहिए 2 कप, तो हम पानी डालेंगे 3 कप। 1 कप, 2 और 3। अगर 2 कप हमें चाय चाहिए तो 3 कप पानी डालेंगे, क्योंकि 1 कप पानी आपका उबलते हुए वेस्ट हो जाएगा। दोस्तों, अब हमारा पानी गर्म हो चुका है, उबल रहा है। तो अब हम इसमें सारी चीज़ें डाल देंगे। ये है अजवाइन, देख लीजिए। ये है काली मिर्च जो हमने कूट के रखा हुआ है, इसको डाल देंगे। ये ½ टीस्पून चाय पत्ती है, इसको डाल दिया हमने। ये हमारा तुलसी का पत्ता है। ये अदरक है, 1 इंच करीब हमने कद्दूकस करके रख लिया है। अब इसको मैं ऐड कर दूंगी। गाइस, अदरक डाल लिया हमने, सारी चीजें डाल ली। अब इसमें हम शक्कर डाल देंगे। आप चाहो तो चीनी भी यूज कर सकते हो, शहद भी यूज कर सकते हो। मैं यहाँ पे शक्कर यूज कर रही हूँ। जितना मीठा आपने पीना हो उतना आप यूज कीजिए। और अब हम गैस को कर देंगे सिम, और इसे हम पकने देंगे 10 मिनट तक। फ्रेंड्स, अब हमारी चाय पक चुकी है। इसको 10 मिनट हो चुके हैं उबलते हुए, और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। फ्रेंड्स, हमें 10 मिनट इसलिए उबालना होता है ताकि जितने भी हम इंग्रेडिएंट डालते हैं इसमें, उसका फ्लेवर बहुत अच्छे से आए, खुशबू अच्छे से आए। अब हम गैस बंद कर देते हैं गाइस, और हम इस चाय को छान लेते हैं। ये देखिए, मुझे अपने बच्चों को देना है, इसलिए मैं बिल्कुल थोड़ा थोड़ा दे रही हूँ इनको। और लास्ट में हम ये नींबू इसमें 2-4 बूंद ऐड कर लेंगे, बस। और ये हमारी जादुई चाय बनके रेडी है। ये पीजिए, पिलाइए, और आप बताइए कि आपको कैसी लगी। और अपना सर्दी जुकाम बिल्कुल ठीक कर लीजिए पी करके। आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारी चाय अब पीने के लिए रेडी है। अगर आपको अच्छी लगी ये वीडियो, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों।